ने सलीके से जीना सिखाया हमारे सलीके से जीना सलीके से जीना सिखाया है माँ ने। अरे मेरी जिंदगी को बनाया है माँ ने, मेरी जिंदगी को बनाया है माँ ने। मैं गिरता संभलता था जब बचपने में, मैं गिरता संभलता था जब बचपने में, मैं गिरता संभलता था जब बचपने में, मैं गिरता संभलता मैं गिरता संभलता था जब बचपने में, पकड़ कर के उंगली पकड़ कर के उंगली चलाया है माँ ने, पकड़ कर के उंगली चलाया है माँ ने, पकड़ कर के उंगली चलाया है माँ ने। और भाई तशरीफ फरमा है, ये पूरे हिंदुस्तान के बड़े नतीब है हजरत अल्लामा मुफ्ती कमालुद्दीन साहब क़िबला तशरीफ फरमा है। और मैं अपने भाई के नाम नहीं जानता, लेकिन सब मेरे अजीज हैं, सब तशरीफ फरमा है। अल्लाह सलामत रखे। इन उलमाए किराम की दुआएं लेकर एक शेर हाजिर कर रहा हूँ, जरा दोनों हाथों को उठा करके पूरा मजमा अपनी माँ से मोहब्बत करने वाले जरा कह दे सुभान अल्लाह। अरे पकड़ कर के उंगली चलाया है माँ ने, मेरे सर निकलता हुआ हो, निकलता हुआ हो, मैं बेखौफ होकर निकलता हुआ हो, मैं बेखौफ होकर निकलता हुआ निकलता हुआ हो, मैं बेखौफ हो क्यों दुआ के लिए हाथ उठाया है माँ ने, दुआ के लिए हाथ उठा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने गौसे आदम, मसलके आला हजरत, अज़मते वालिदैन, शाने वालिदैन, फैज़ाने सरकार ताजु शरिया, नारे हैदरी। जरा मोहब्बत से कह दें या रसूल अल्लाह, और मजल के यार हाथ उठा करके जरा बोल दें सुभान अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे आप लोगों को, इतने टाइम के बाद भी आप माशाअल्लाह बहुत अच्छा सुन रहे हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। अल्लाह हुजूर दादा मियाँ के फैज़ान से हम सबको माला माल फरमाए, सरकार गौसे पाक के फैज़ान से हम सबको माला माल फरमाए। यहाँ से उठने से पहले हम सबके गुनाहों को माफ फरमाए। आमीन बोल दो यार, क्या दुआ की जरूरत नहीं है? अगर दुआ की जरूरत है तो दोनों हाथों को उठा करके जरा कह दे सुभान अल्लाह। अरे पकड़ कर के उंगली चलाया है माँ ने, मैं घर से निकलता हूँ बेखौफ होकर, अरे निकलता हुआ निकलता हुआ मैं बेखौफ हो क्यों? अरे दुआ के लिए हाथ उठाया है माँ।